सो गाइस, स्वागत है हमारे प्यारे से ब्लॉग में। आज का ये तीसरा ब्लॉग है। आप लोग को मैं एक बात बता दूं, भगवान तो सब कुछ छीन ही लिए किसानों से। आप क्या छीनना चाहते हैं? अभी भी थोड़ा थोड़ा बारिश पड़ रही है और लोग खेत का कंडीशन भी देख लें, कैसा खेत अभी है। अभी भी बारिश हो रही है थोड़ा। तो भगवान अब क्या चाह रहे हैं कि जो बचा कुचा है वो भी चला जाए। अभी भी आप लोग बादल देख लें, अभी बारिश धीरे धीरे हो रही है लेकिन फुहारा पड़ रही है, कुछ रिकॉर्ड नहीं हो रहा है। तो भगवान सोच रहे हैं कि जो बचा कुचा है वो भी ले लें।